So welcome back to our prelims YT series in which we are solving UPSC prelims PYQs from 1979 to 2024. Here we are covering 45 plus years of PYQs from in a reverse way. It will be theme wise and subject wise, and the same question which you will be attempting today or solving with me, the same question you can solve in PYQ portal on the Edukami website. And uske notes jo hain, Edukami ke jo class notes hai related to that topic will be provided with this. So link is in description. Right? We are also coming up with our prelims support program, which is famously called PSP, which is starting from 9th of December 2024. So let's start. Today's topic is Parliament. For the part one of the video, you can see my earlier playlist videos. And one more thing, that similar initiatives for science and technology, geography, and environment is going on. Right? And we'll also start economy and history in the upcoming lectures. Right? So let's start Polity Parliament Part 2. Here we are covering the first question is from 2019. The President of India can summon a session of Parliament at such place as he or she thinks fit. The Constitution of India provides for 3 sessions in a year, but it is not mandatory to conduct all 3 sessions. There is no minimum number of days that the parliament is required to meet in a year, right? So now the catch of the question is, agar hum second statement ko dekhein, kya likhta hai? Constitution of India provides for 3 sessions of the parliament in a year. Constitution generally acts as a guidelines, do not provide any kind of detailed breakup or detailed schedule, you know. The constitution teen session nahi batata hai. There is only one thing mentioned in constitution under article 85 कि भाई दो सेशन के बीच में, दो पार्लियामेंट्री सेशन के बीच में मैक्सिमम गैप जो है सिर्फ 6 मंथ्स का हो सकता है, उससे ज्यादा नहीं. मतलब सिर्फ दो ही सेशन हो सकते हैं, ठीक है? एक साल में सिर्फ दो ही सेशन हो सकते हैं, फाइन, अकॉर्डिंग टू द इन्फर्ड रूल. नाउ देयर इज नो मिनिमम नंबर ऑफ डेज दैट द पार्लियामेंट इज रिक्वायर्ड टू मीट इन अ ईयर. यस, ठीक है, देयर इज नो मिनिमम नंबर ऑफ डेज रिक्वायर्ड. तो The Constitution of India provides for 3 sessions. This is wrong. Second statement galat hai. To apne aap 1 and 3 bacha. 1 apne aap correct ho gaya because it is common in both. Got it? So President of India can summon a session of Parliament at such place he or she thinks fit. Yes, it is also covered under Article 85. ठीक है? And then there is no minimum number of days. Yes. So answer is C. 1 and 3. अब note कर लो कि Article 85 is very important for you. ठीक है? Article 85.1, the president to summon each house of the parliament at such time as place as he thinks fit. Right? Moving to next question, question number 2, 2019 ka hi question hai. Raj Sabha has equal powers with Lok Sabha in. Now, before attempting this question, I want to tell you that UPSC's ka hot favorite topic hai ye. Raj Sabha equals Lok Sabha. Raj Sabha having more powers than Lok Sabha and Lok Sabha having more powers than Raj Sabha. यही थीम पे क्वेश्चन पूछती है यूपीएससी हर साल एक एक, ठीक है? तो ये थीम अच्छे से कवर कीजिएगा. यहाँ क्या पूछा है, इक्वल वाला केस, दिस केस, ठीक है? लेट्स सॉल्व दिस क्वेश्चन. राज्यसभा हैव इक्वल पावर विद लोकसभा इन, फर्स्ट इज द मैटर ऑफ क्रिएटिंग न्यू ऑल इंडिया सर्विस. नाउ इट इज एन एक्सक्लूसिव पावर ऑफ राज्यसभा, ठीक है? कौन सा? आर्टिकल 312. गॉट इट? तो पहला तो नहीं है. अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, यस. सेकंड, द रिमूवल ऑफ गवर्नमेंट. ये इट इज टॉकिंग अबाउट नो कॉन्फिडेंस मोशन इन जनरल. तो इट इज एक्सक्लूसिव पावर ऑफ लोकसभा. मेकिंग कट मोशन इज ऑल्सो एक्सक्लूसिव पावर ऑफ लोकसभा. ओनली अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, ये अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन इज एन पावर विच लोकसभा एंड राज्यसभा इक्वली शेयर विद, ठीक है? तो आंसर हियर इज बी. लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. हियर यू कैन सी द सॉल्यूशन. आर्टिकल 312 टॉक्स अबाउट ऑल इंडिया सर्विसेस. आर्टिकल 75 सब क्लॉज 3 होल्ड्स अ गवर्नमेंट कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल टू लोकसभा. ये पॉइंट पता होना चाहिए, इसको आप अपने नोट्स में लिखेंगे, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. राइट, कट मोशंस व्हिच आर मेंट टू रिड्यूस द अमाउंट एलोकेटेड टू मिनिस्ट्रीज और डिमांड ऑफ ग्रांट्स, ठीक है, कैन बी मेड ओनली इन लोकसभा क्योंकि बजट का प्रोसेस है. राइट, लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. अगेन आई एम रिमाइंडिंग यू दैट आवर प्रीलिम्स सपोर्ट प्रोग्राम इज स्टार्टिंग फ्रॉम 9th ऑफ डिसंबर 2024. नाउ इट हैज द कंपोनेंट फॉलोइंग कंपोनेंट्स लाइक इट हैज प्रैक्टिस टेस्ट एंड एनालिसिस शीट. मैराथन सेशन होंगे इसमें, बुक रीडिंग सेशन है जिसमें लूप होल्स हो जाते हैं आपके बुक रीडिंग में जब आप पढ़ते हैं. तो विल यू विल रीड विद अस एक्टिवली, फाइन, विल अंडरलाइन द इंपॉर्टेंट लाइंस, विल रीड इन बिटवीन द लाइंस विद यू, ठीक है? द रिवीजन सेशन है, सेक्शनल टेस्ट है, पुल एंड टेस्ट है, यूपीएससी मिक्स टेस्ट, इट इज अ यूनिक
इनिशिएटिव और यूनिक कंपोनेंट ऑफ आर्स. देन वी हैव करंट अफेयर्स रिवीजन एक साल का, विल हैव 25 क्लासेस इंक्लूडिंग सीसैट सपोर्ट एंड पर्सनलाइज मेंटरशिप एज वेल एज टेस्ट डिस्कशन. लास्टली वी ऑल्सो हैव प्रयास ऑल इंडिया मॉक टेस्ट. ठीक है, तो हियर आई जस्ट वॉन्ट टू रिमाइंड यू दैट आर वाई टी इनिशिएटिव इज ऑल्सो गोइंग ऑन फॉर अदर सब्जेक्ट्स लाइक एस एन टी, फाइन, एनवायरमेंट एंड ज्योग्राफी. ठीक है, सिमिलर इकोनॉमी और हिस्ट्री के लिए भी इट विल बी स्टार्टेड सून. फाइन, सो स्टे ट्यून्ड. तो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं. दीज वेर आर यू एस पीज ऑफ पी एस पी. बेसिकली 45% ऑफ आर स्टूडेंट्स गॉट क्वालिफाइड दिस फिल्म्स 2024 फिल्म्स एंड दे अटेम्प्टेड विद मोर कॉन्फिडेंस, देयर एक्यूरेसी गॉट बूस्टेड. लगभग 50% क्वेश्चन जो थे पी एस पी के डायरेक्ट हिट थे, कहीं ना कहीं डिस्कस हुए थे. ओके, लेट्स स्टार्ट क्वेश्चन नंबर थ्री. अ पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट इज वन इन विच. नाउ द कोर ऑफ पार्लियामेंट्री सिस्टम, द कोर ऑफ पार्लियामेंट्री सिस्टम इज एग्जीक्यूटिव इज रिस्पॉन्सिबल टू लेजिस्लेचर. ठीक है, एग्जीक्यूटिव इज रिस्पॉन्सिबल टू लेजिस्लेचर, ये कोर है. फाइन, रिस्पॉन्सिबिलिटी इज अ की टर्म फॉर पार्लियामेंट्री सिस्टम कंपेयर टू प्रेसिडेंशियल सिस्टम जहां स्टेबिलिटी इज अ की टर्म. फाइन, नाउ लेट्स फाइंड द कीवर्ड्स. एक तरीका ये है कि आप कीवर्ड फाइंड करो. तो पार्लियामेंट्री सिस्टम का कीवर्ड क्या है? रेस्पॉन्सिबिलिटी. नाउ सी, ऑल पॉलिटिकल पार्टीज आर रिप्रेजेंटेड. नो, द गवर्नमेंट इज रेस्पॉन्सिबल टू पार्लियामेंट एंड कैन बी रिमूव बाई द गवर्नमेंट इज इलेक्टेड बाई पीपल एंड कैन बी रिमूव बाई द गवर्नमेंट इज चोजन बाय पार्लियामेंट बट कैनॉट बी रिमूव बाई इट बिफोर द कम्पलीशन ऑफ इट्स. नो, इट्स नॉट पॉसिबल, राइट? तो आंसर हियर इज बी, है ना. गवर्नमेंट और द पार्लियामेंट्री सिस्टम टॉक्स अबाउट रिस्पॉन्सिबिलिटी. इसका एग्जीक्यूटिव टू लेजिस्लेचर, है ना. तो आंसर इज बी. ठीक है, ये भी गलत. नाउ मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. देखो फिर से आर्टिकल 75 से क्वेश्चन बना है. द मिनिस्टर्स आर कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबल टू पार्लियामेंट इन जनरल एंड लोकसभा इन पर्टिकुलर राइट. नाउ आर्टिकल 75 इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. ठीक है, अ प्रो मेंटोर टिप, कि आर्टिकल 75 इज मोर इंपॉर्टेंट टू यू देन आर्टिकल 85 इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट फॉर यू. ठीक है, इसको आप अच्छे से पढ़ोगे. Let's move to next question. 2019 में ही पूछा गया था. Fine. You can see that parliament सही लगभग चार question हम solve कर चुके हैं from 2019. तो कितना ज़्यादा important है ये topic. Let's start. The prevention of disqualification Act 1959 exempts several posts from disqualification on the grounds of office of profit. ठीक है, statement है. Next, the above mentioned act was amended 5 times. Who knows, right? ये तो पता नहीं है. ठीक है. Now, third, the term office of profit is well defined in the Constitution of India. Remember, एक हमने ट्रेंड किया था कि Constitution of India में जनरली चीजें डिफाइन नहीं होती है. इट गिव्स जनरल ब्रॉड गाइडलाइंस, है ना, कोई चीज डिटेल्ड नहीं होती. तो ये जो स्टेटमेंट है थर्ड, आई कैन ईजिली मार्क इट और रिमूव इट. तो ये गलत है. राइट, तो अगर मैं कर दूं, हटा दूं, तो अपने आप आई एम रीचिंग टू एन आंसर. यूपीएससी ऑल्सो वॉन्ट्स यू टू थिंक लाइक दिस. ठीक है, क्योंकि यार कौन एक्ट कितना अमेंड हुआ है, यू कैन नॉट ईजिली, याद नहीं रख सकते उसको, राइट? एंड इट विल बी फ्यूटाइल एक्सरसाइज, है ना. यूपीएससी एनालिटिकल एग्जाम है. ठीक है, तो इसको स्मार्टली हैंडल करना है. कैसे करोगे? यू हैव टू पिक द राइट स्टेटमेंट एंड ट्राई एलिमिनेशन टेक्निक, है ना. हमने थर्ड स्टेटमेंट को हमने पिक किया, हटाया, क्योंकि वेल डिफाइंड हमको पता है कि नहीं होती कोई चीज कॉन्स्टिट्यूशन में इन जनरल. अगर ये हट गया तो अपने आप आंसर आ गया 1 and 2. ठीक है, लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन. ओके, बिफोर गोइंग, कैन वी सी द सॉल्यूशन? Joint Committee on Office of Profit examines the composition character. Fine. Now, Office of Profit, ठीक है, is an important. ठीक है, एक बार आप पढ़ लेंगे इसको, Office of Profit. Fine. A comment section में जरूर बताइए कि Office of Profit में अगर disqualification होती है तो कौन disqualify करता है members को. ठीक है, do tell us in comment section. ठीक है, आप भी तो देखें ना, हम भी तो देखें ना कि आपको कितना आता है इस पे. ठीक है, आप सॉल्व कर रहे हैं हमारे साथ PIQs, बट ऑल्सो टेल अस कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट डिस्क्वालीफाई कौन करता है मेंबर्स को. नाउ मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 5. इन इंडिया विच ऑफ द फॉलोइंग रिव्यूज इंडिपेंडेंट रेगुलेटर्स इन सेक्टर्स लाइक टेलीकम्युनिकेशन, इंश्योरेंस, इलेक्ट्रिसिटी एक्सेट्रा, है ना. अगर आप ये देखेंगे इस पे, तो अगर आपको थोड़ा बहुत भी अंडरस्टैंडिंग है पॉलिटी एंड इकोनॉमी का, यू कैन ईजिली सॉल्व दिस क्वेश्चन. ठीक है, इतना हार्ड नहीं है, देखने में बहुत हार्ड है. हाँ, ये जरूर है जब एग्जाम प्रेशर में आएगा और एक नया क्वेश्चन फेंका जाएगा जहां आपने ये फाइनेंशियल सेक्टर, लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स, कमीशन, इस टाइप के वर्ड पहली बार अगर सुन रहे होंगे, इट वुड बी हार्ड देन दिखने में. लेकिन ये देखने में डेंजरस है, एक्चुअल में नहीं है. अगर आपको पता होगा फाइनेंशियल कमीशन का रोल क्या होता है, नीति आयोग का रोल क्या होता है, यू कैन इजिली एलिमिनेट एंड गेट टू एन आंसर. तो नीति आयोग कुछ भी चीज रेगुलेट नहीं करती. ठीक है,
ये प्लानिंग कमीशन का रिप्लेसमेंट था नीति आयोग, एंड इट एक्चुअली एडवाइजेस गवर्नमेंट, इट मेक्स पॉलिसीज, बट इट डू नॉट एनी काइंड ऑफ डू रेगुलेटरी वर्क। तो नीति आयोग को मैं आसानी से हटा सकता हूँ। तो अगर मैंने नीति आयोग को हटा दिया तो ओनली लेफ्ट विथ वन एंड टू और ए एंड बी ऑप्शन। यहाँ वन कॉमन है, वन इज कॉमन इन बोथ, तो एडहॉक कमिटीज तो आ रही है, एडहॉक कमिटी सेट बाय द पार्लियामेंट, जो करेक्ट भी है। व्हाट डू यू मीन बाय एडहॉक कमिटी? दीज आर काइंड ऑफ टेम्पोररी कमिटीज, ठीक है, विच आर सेटअप फॉर अ स्पेसिफिक वर्क। फॉर एग्जाम्पल कुछ रिव्यू कर रहे हैं, एंड उसके बाद जब उनका काम कंप्लीट हो जाता है देन दे गॉट डिसॉल्व, ठीक है। तो एडहॉक कमिटी तो आ रही है ना, उसी से रिलेटेड ही कुछ आंसर होगा। तो सेकेंड इज पार्लियामेंट्री डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटी इज इन अ बेटर पोजिशन टू रिव्यू, ठीक है, रिव्यू द इंडिपेंडेंट रेगुलेटर्स रादर देन फाइनेंस कमीशन। गॉट इट? क्योंकि फाइनेंस कमीशन किसकी बात करता है? आर्टिकल 280, इट एक्चुअली ओवरसीज द डिस्ट्रीब्यूशन बिटवीन, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेवेन्यूज बिटवीन सेंटर एंड स्टेट। तो थ्री भी नहीं है, अपने आप आंसर वन एंड टू, ठीक है, वन एंड टू इजी। नाउ अ होमवर्क फॉर यू, मेक अ नोट ऑन पार्लियामेंट्री डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटी एंड एडहॉक कमिटी, ठीक है, क्या होती है, यू शुड नो दिस, ठीक है। लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन। द आंसर हियर इज ए, दैट फाइनेंस कमीशन, दिस लेजिस्लेटिव रिफॉर्म्स कमीशन एंड नीति आयोग डोंट रिव्यू द इंडिपेंडेंट रेगुलेटर्स, ठीक है। तो कौन करते हैं ये भी पता होना चाहिए आपको, प्लीज डू फाइंड इट, ठीक है। ऐसे करते हैं प्रिलिम्स के लिए पढ़ाई, राइट। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पे, 2018 पे। तो हमने देखा लगभग पांच क्वेश्चन, ठीक है, फाइव क्वेश्चन वी डिड फ्रॉम 2019 ऑफ पार्लियामेंट थीम। आप देख सकते हो कि पार्लियामेंट एज अ थीम इज वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। लेट्स मूव टू सिक्स्थ क्वेश्चन। द स्पीकर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली शैल वेकेट हिज और हर ऑफिस इफ ही और शी सीजेस टू बी मेंबर ऑफ असेंबली, है ना। स्पीकर जब तक मेंबर है तभी तक वो स्पीकर रह सकता है, जिस दिन उनकी मेंबरशिप खत्म हुई तब वो स्पीकर नहीं रह सकता, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं, दो स्टेटमेंट तो करेक्ट हुआ कि स्पीकर जो है शैल वेकेट हिज ऑफिस इफ ही सीजेस टू बी मेंबर, यस। व्हेन द लेजिस्लेटिव असेंबली इज डिसॉल्व देन द स्पीकर शैल वेकेट हिज और हर ऑफिस इमीडिएटली, और दिस इज द कीवर्ड, इमीडिएटली नहीं, इमीडिएटली नहीं करता। स्पीकर रिमेन्स टिल द न्यूली इलेक्टेड गवर्नमेंट इज हैज द फर्स्ट सिटिंग, है ना, ये नहीं है। तो आंसर क्या हुआ, ए, फिफ्थ का ए, राइट। स्पीकर इज इलेक्टेड बाय असेंबली फ्रॉम अमंग इट्स मेंबर्स, मेंबर से ही इलेक्ट हो रहा है, ठीक है। यूजुअली द स्पीकर रिमेन्स इन ऑफिस ड्यूरिंग द लाइफ ऑफ असेंबली, हाउएवर ही वेकेट्स इफ ही सीजेस टू बी अ मेंबर, यही क्वेश्चन पूछा था। व्हेनेवर द लोकसभा इज डिसॉल्व्ड द स्पीकर डज नॉट वेकेट एंड कंटिन्यूज टिल द न्यूली इलेक्टेड लोकसभा मीट्स, है ना, ठीक है। तो लेट्स मूव टू नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन। रिगार्डिंग मनी बिल विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स इज नॉट करेक्ट। नाउ ये क्वेश्चन हार्ड है, एग्जाम कंडीशन में भी हार्ड है, बिकॉज इट हैज डायरेक्टली आज द प्रोविजन ऑफ मनी बिल। मनी बिल जब हम बात करेंगे इट इज रिलेटेड टू आर्टिकल 1110 एंड 1, आर्टिकल 1110 सब क्लॉज 1। अब इसके सब क्लॉसेस है ए बी सी डी, ठीक है। When we see the first statement, a bill shall be deemed to be a money bill if it contains only provisions related to imposition, abolition, remission, alteration, or regulation of any tax. Now this is kind of 1110 sub clause 1 and sub clause A. ठीक है, ये है ये. Fine. Now question पूछा है not correct. ठीक है, लेकिन ये correct है. Fine. तो ये नहीं होगा. Then मनी बिल हैज अ प्रोविजन फॉर कस्टडी ऑफ कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया और द कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया, यस इट इज करेक्ट, ठीक है। इट इज आर्टिकल 110 सब क्लॉज 1 सब क्लॉज सी इसकी बात करता है, फाइन। व्हेन यू टॉक अबाउट थर्ड स्टेटमेंट सी, अ मनी बिल इज कंसर्न्ड विद द एप्रोप्रिएशन ऑफ मनीज आउट ऑफ कंटिजेंसी फंड। नाउ हियर इज द कैच, ये कंटिजेंसी फंड नहीं है, ये कंसोलिडेटेड फंड होता तब करेक्ट होता, ठीक है। तो नॉट करेक्ट पूछा, द आंसर हियर इज सी, ठीक। फोर्थ स्टेटमेंट भी देख लेते हैं, मनी बिल डील्स विद रेगुलेशन ऑफ बोरोइंग ऑफ मनी और गिविंग ऑफ एनी गारंटी बाय गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, यस दिस स्टेटमेंट इज आल्सो करेक्ट, ठीक है। तो क्या करेक्ट नहीं है, दिस सी, मनी बिल इज कंसर्न्ड विद एप्रोप्रिएशन ऑफ मनीज आउट ऑफ कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया, दिस इज रॉन्ग, ठीक है, दिस इज नॉट करेक्ट, द आंसर हियर इज सी, फाइन। नाउ वन प्रो मेंटोर टिप फॉर यू, प्रो मेंटोर टिप फॉर यू, दैट यू शुड रिमेंबर ऑल द प्रोविजंस ऑफ आर्टिकल 1110 सब क्लॉज 1, ठीक है। ए बी सी डी लगभग छह प्रोविजंस है, सातवां इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, छह प्रोविजंस है वो पता होना चाहिए। यूपीएससी ने इसके ए बी एंड सी जो सब क्लॉसेस है वो पूछ रखा है, ठीक है, तो ये यूपीएससी फिर से पूछ सकती है, गॉट इट। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद रेफरेंस टू पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, विच ऑफ द फॉलोइंग पार्लियामेंट्री कमिटी स्क्रूटिनाइजेस
and reports to House whether the power to make regulations, rules, sub-rules, bylaws, etc., conferred by the Constitution or delegated by the Parliament are being properly exercised by executive within the scope of such delegation. ठीक है, तो बात किसकी हो रही है, कौन सी पार्लियामेंट्री कमेटी स्क्रूटिनाइज करता है, फाइन, और किसके पास पावर है कि वो रेगुलेशंस, रूल्स, सब रूल्स, बायलॉज पे और डेलीगेटेड बाय द पार्लियामेंट पे रूल्स बना पाए या फिर देख पाए कि वो पावर एक्सरसाइज अच्छे से हुआ है कि नहीं एग्जीक्यूटिव द्वारा. तो गवर्नमेंट एश्योरेंस तो नहीं है. गवर्नमेंट एश्योरेंस मतलब क्या होता है, जो गवर्नमेंट ने फ्लोर ऑफ द हाउस में कहा है, ठीक है, तो ये कमेटी उस पर चेक रखती है. फाइन, यहाँ कुछ रूल्स, बायलॉज ये सब की बात हो रही है, तो गवर्नमेंट एश्योरेंस नहीं है. फाइन, बिजनेस एडवाइजरी भी नहीं है. ठीक है, इट इज नॉट टॉकिंग एनीथिंग अबाउट बिजनेस एडवाइजरी. तो वॉट इट इज टॉकिंग अबाउट, ठीक है, रेगुलेशन, बायलॉज, ठीक है, डेलीगेशन. आंसर ये इज कमिटी ऑन सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन. रूल्स नहीं होगा बिकॉज रूल्स ऑफ द हाउस इज जनरली रिलेटेड टू लोकसभा और राज्यसभा रूल्स, बट हियर वी आर टॉकिंग अबाउट लॉज विच इज काइंड ऑफ रेगुलेशन और काइंड ऑफ लेजिस्लेशन. ठीक है, आंसर ये इज बी. लेट्स सी द सॉल्यूशन. ओके, कमिटी ऑन सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन. कमिटी ऑन सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन. नाउ दिस कमिटी ओवरसीज दैट वेदर द रूल्स, बायलॉज, रेगुलेशन एक्सेट्रा आर प्रॉपरली एक्सरसाइज बाय एग्जीक्यूटिव. बस इतना ही करती है ना. तो इसके लिए आप डिटेल नोट्स बना लीजिएगा, बिकॉज यूपीएससी ने ऑप्शन में यूज कर रखा है ना. यूपीएससी कैन आस्क इट अगेन. सेम वे गवर्नमेंट एश्योरेंस पे भी, इसके भी आपके नोट्स होने चाहिए, आपके प्रीलिम्स वाले नोट्स पे. फाइन, दिस क्वेश्चन वॉज आस्क्ड इन 2018. इन द फर्स्ट लोकसभा द सिंगल लार्जेस्ट पार्टी इन द अपोजिशन वॉज स्वतंत्र पार्टी. सेकेंड, इन लोकसभा लीडर ऑफ अपोजिशन वॉज रिकोगनाइज फॉर द फर्स्ट टाइम इन 1969. इन द लोकसभा इफ अ पार्टी डज नॉट हैव अ मिनिमम ऑफ 75 मेंबर्स, इट्स लीडर कैनॉट बी रिकोगनाइज एट लीडर ऑफ अपोजिशन. है ना, इसको क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं. नाउ इफ यू रिमेंबर द सिंगल लार्जेस्ट पार्टी वॉज कांग्रेस, ठीक है, बट ये क्वेश्चन पूछ रहा है अपोजिशन का. तो कांग्रेस के बाद जो सबसे बड़ी पार्टी थी फर्स्ट इलेक्शन के बाद, इट वॉज लेफ्टेस्ट पार्टी विच इज कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया. कांग्रेस ने लगभग 364 सीट जीते थे एंड सीपीआई वॉज द सेकेंड लार्जेस्ट पार्टी विच नो सैट इन अपोजिशन. इन्होंने 16 सीट जीते थे. ठीक है, देख सकते हो डिफरेंस, बट दिस वॉज द अपोजिशन, नॉट स्वतंत्र पार्टी. ठीक है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट इज रॉन्ग, तो अपने आप पलट गया. नाउ ये एग्जाम कंडीशन है, बहुत डिफिकल्ट हो सकता है, बिकॉज दिस इज अ फैक्ट. है ना, आउट ऑफ क्यूरियोसिटी जब मैं क्वेश्चन सॉल्व कर रहा था रियल एग्जाम में, तब मुझे पता था आउट ऑफ क्यूरियोसिटी किस कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया वॉज द वॉज सिटिंग इन अपोजिशन. बट इन जनरल ये स्टेटमेंट हार्ड है ना, एग्जाम कंडीशन में और हार्ड हो जाता है. बट इफ यू टॉक अबाउट अदर स्टेटमेंट्स लाइक थर्ड स्टेटमेंट, इसको आप इजीली एलिमिनेट कर सकते हैं. ठीक है, इन लोकसभा अ पार्टी डज नॉट हैव मिनिमम ऑफ 75 मेंबर्स, इट्स लीडर कैनॉट बी रिकॉग्नाइज्ड एज लीडर ऑफ अपोजिशन. नाउ देयर इज अ रूल दैट ओनली 10%, जब 10% आपकी सीट्स आ जाती है अपोजिशन में, देन यू कैन गेट रिकॉग्नाइज्ड एज लीडर ऑफ अपोजिशन. 10% ऑफ लोकसभा की सीट्स कितना हुआ, 10% ऑफ 545, ठीक है, इक्वल टू राउंड ऑफ करते हैं 55, है ना, 75 नहीं है, 55 होगा. तो थर्ड इज रॉन्ग. नाउ अगर मैं थर्ड को हटाऊं तो अपने आप आंसर आ जाता है मेरा टू ओनली. यूपीएससी आल्सो वांटेड कि आप ऐसे आंसर तक पहुंचे. ठीक है, नाउ अ होमवर्क फॉर यू दैट लीडर ऑफ अपोजिशन वॉज रिकॉग्नाइज फॉर द फर्स्ट टाइम. ठीक है, दिस स्टेटमेंट इज करेक्ट 1969 में, बट यू शुड नो दैट इट गॉट स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन. द लीडर ऑफ अपोजिशन गॉट स्टैट्यूटरी रिकॉग्निशन इन 1977. ठीक है, नाउ देयर इज अ होमवर्क फॉर यू that you should know who was the first leader of opposition. यानी कमेंट करके बताइए. ठीक है, कमेंट करके हमको बताइए कि who was the first leader of opposition. ठीक है, who got recognized. ठीक है, please tell us in comments below. Fine. Now next question, question number 10, which is the last question and 2017 का ये question है. तो हमने देखा पांच question लगभग हमने 2019 से किए. ठीक है, चार क्वेश्चन लगभग हमने 2018 से किए, एंड ये लास्ट क्वेश्चन है ये 2017 का. तो पार्लियामेंट कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर साल 4 से 5 क्वेश्चन आ रहे हैं. गॉट इट, लेट्स सॉल्व दिस क्वेश्चन. विद रेफरेंस टू पार्लियामेंट कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अ प्राइवेट्स मेंबर बिल इज अ बिल प्रेजेंटेड बाय मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हु इज नॉट इलेक्टेड बट ओनली नॉमिनेटेड बाय प्रेसिडेंट. नो, इट्स अब्सर्ड स्टेटमेंट. ठीक है, सेकेंड, रिसेंटली अ प्राइवेट मेंबर्स बिल हैज बीन पास्ड इन पार्लियामेंट फॉर द फर्स्ट टाइम, हाउ कैन दिस बी पॉसिबल. ठीक है, तो आंसर जो होगा ना ये डी है.
इट. नाउ कमेंट करके बताइए कि हु इज अ प्राइवेट मेंबर. ठीक है, हु इज प्राइवेट मेंबर फाइन, एंड हाउ दे आर डिफरेंट फ्रॉम मिनिस्टर. राइट, मैंने हिंट दे दिया है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप कमेंट करके बताइए हमको. ठीक है, आंसर इज डी. राइट, नाउ अ फन फैक्ट, और फन फैक्ट फॉर यू फॉर पॉलिटी, ओनली 14 प्राइवेट मेंबर्स हैव बीन पास सिंस 1952. है ना, जो लास्ट लगभग पास हुआ था वो बहुत पुराना है, लगभग 1970s में पास हुआ था. ठीक है, विद दिस वी कंक्लूड आवर पॉलिटी पार्ट 2. स्टे ट्यून फॉर फर्दर वीडियोज. थैंक यू.